सो हेलो गुड इवनिंग सबको। तो आज मेरे भाई के क्लास वाले आए हुए हैं और वो लोग तो मतलब मेरी इतनी अच्छी बनती है कि मेरे को ऐसा लगता है मेरी क्लास वाले बहुत ही अच्छी बनती है मेरी। तो वो लोग अभी टेरेस पे बैठे हुए हैं, तो सबसे पहले मैं ऊपर जाता हूँ और भाई अभी ऑलरेडी ऊपर है। तो कान से लेके टांग तक ठंडी हो चुकी है, इसलिए हम लोग ने यहाँ पे बॉनफायर लगाया। और 2 सेकंड इसलिए लगा क्योंकि मैं इंग्लिश का वर्ड ढूंढ रहा था। और यहाँ पे जैनिल भाई, ये आपको नहीं दिखे होंगे गृह प्रवेश के व्लॉग में क्योंकि इनको भागने की सबसे ज़्यादा जल्दी थी। और जैनिश भाई आपको दिखे होंगे क्योंकि इनको टिप्स लेने की जल्दी थी। मेरे चंडीगढ़ घर तो ये इनका ये तो दिखेंगे। जो लोग ये वीडियो देख रहा है ना, प्लीज मत देख। अगर देख रहे हो ना तो प्लीज इसको लाइक और फॉलो करके आगे बढ़ा दीजिए। ये लड़का बहुत ही मेहनत कर रहा है। प्लीज इस वीडियो को वायरल कर दो और सुपर से डुपर बना दो प्लीज। तो अभी ठीक से जल नहीं रही थी, इसलिए हम लोग लकड़ी लेके आए। लकड़ी लेके आए, लकड़ी लेके आए जलाने के लिए। आग कितनी अच्छी जल रही है, पर इससे अच्छी कॉलेज में जलती है लड़का लड़की को देख के। उससे अच्छी नहीं जल सकती। सिंगल लाइफ फॉर रियल। आग बहुत मस्त जल रही है। एग्ज़ाम ख़त्म हुए, अभी सर लोग मार्क्स देंगे कि नहीं पता नहीं, इसलिए थोड़ा प्लानिंग चल रही है अभी। कोई रिस्क नहीं लेना चाहता मैं। बाकी मैं डरा नहीं रहा हूँ, देखो मार्क्स देना है कोई बात नहीं है। सिर्फ नींबू मिर्ची नीचे ही है, नींबू अभी आ ही रहा है बस ऊपर। गुड़िया पीछे ही रखी है। कहाँ गई गुड़िया? भाग गई, आएगी लाइन भरने गई है। बाकी पिन तो ऐसे मारूंगा। फुल प्लानिंग चल रही है। देखो अभी चार लोग में से अगर 5वां तुमको दिखने लग गया तो समझ जाओ कि मतलब फिर दिक्कत है। फिर सही में दिक्कत है। फुल प्लानिंग हो चुकी है। एनाबेला का पप्पा भी आएगा। अब तात्या बिच्चू भी अपना बच्चों को लेके आएगा। मैं नहीं हूँ इनके साथ। मैं नहीं जानता कौन है ये आदमी। मेरे को मैं नहीं जानता। खोपड़ी गोल बच्चे खोपड़ी मारे ना यस और नो लोग तो चार्ली यस। चार्ली भाई देखो बाद में कॉलेज जाना है। कॉलेज जाना है यार, छोड़ दो। कल आना, कल लैपटॉप का EMI भी बाकी है। मैकेट्रॉनिक के बाद का क्रैश कोर्स, प्लीज कांटेक्ट दी बोस। ओ माय गॉड, राइमिंग। क्रैश कोर्स दी बोस। आग लगा दी। नींबू और मिर्ची। गौर से देखो इस आदमी को। तो आज के ब्लॉग का मेन उद्देश्य ये था कि उपेडू पार्टी करने वाले हैं, तो उसके लिए सब लोग को बुलाया था कि डिस्कस करने वाले हैं। तो सबका डिस्कशन खत्म होने पा चुका है। निप भाई को बुलाया था 1 घंटे पहले, अब तक आए नहीं है। तो निप भाई आ रहे हैं 1 घंटे से और ये लोग जा रहे हैं। मुझे घर जाना है। मुझे अपने घर जाना है। मुझे घर जाना है। जादू पकाने के लिए अच्छी बात है। કેમ કે બધું પછી અરેન્જ કરવાનો ટાઈમ જાય ગાડી વગેરે કરવાનો પછી શુક્રવાર શનિવારે ને હા માટલું આપણે 9 લેવું પડશે એ બધું તો શનિવારે સવારમાં જ બધું પતી જાય માટલું ના એવું કે છે કે બધું સેટ કરને जो તમે બોલો કે તમને કેવું લાગતું છે? 1.5 કલાક અમને ખાલી 1.5 કલાક વેટ કરાઈને यार कामથી 2 કલાક કામથી ગયેલા હતા यार टाइम पास थोड़ी કરવા ગયેલા। तो અમે થોડી કીધું, मैं तो खाली क्या करूँ? 1.5 कलाक खाली वेट करे वो हमने। मैं तो क्या करूँ?
ચાલે એટલું વેઇટિંગ પીરિયડ તો ચાલે લગન થઈ જાય પછી ભાભી આટલું વેઇટ કરાવે સારું થઈ જાય. તમારા તો હવે ખબર નહીં કોણ પહેલું બકરું બને. લાઈનમાં સૌથી પહેલા હિસાબ પ્રમાણે તમે જ છો. ઓ દીપ બોસ હેરીન છે જેનિસ ને દીપ બોસ છે હેરીન સૌથી પહેલા માટે એ નહીં ખબર હવે હા જેનિસ ને દીપ બોસ બંને છે અમારે તો. પછી જોઈએ કોણ હલલ થાય એ વાત અલગ છે. આ જો એક તો ચાલુ છે સેટિંગમાં ખબર નહીં આવે એના બદલે આ પેલા સવાલ જ નહીં મળે આમાં નહીં સફાઈ નથી જોતી બેહી ગયા